हमारे इस गवार बेटे से शादी करके हम पे बहुत बड़ा उपकार किया है। हम तुम्हारे साथ जिंदगी भर नहीं भूलेंगे। नहीं माँ जी नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। जब मैंने इनको पहली बार देखा था तो मुझे इनकी दौलत की चमक से पहली नजर में ही प्यार हो गया था। माँ, हमारी स्वागत का वक्त हो गया है। अब आप खुद जाओगी या फिर उठा के फेंकू आपको बाहर? हाँ बेटा, मैं जा रही हूँ, थोड़े तसल्ली करो। बहू ऑल द बेस्ट, अपना ध्यान रखना, ठीक है? मैं जा रही हूँ। बेटा अगर तुमको मुझसे कुछ काम हो तो मुझे बुला लेना, ठीक है? मैं पास ही वाले कमरे में हूँ, ठीक है? अपना ध्यान रखना, आराम से मजे करो। ठीक है, आप जाइए। हमें कोई काम नहीं है, अगर कोई काम होगा तो हम आपको आवाज़ दे देंगे, ठीक है? अब आप डिस्टर्ब मत कीजिए, हमको हमारी हनीमून कंटिन्यू करने दीजिए। माँ, आपने भैया की शादी उस पढ़ी लिखी लड़की से करा दी। अब देखना वो अपनी सारी प्रॉपर्टी पर कब्जा कर लेगी। तू चिंता मत कर बेटा, तेरी कुंडली में सिर्फ राजयोग है, राजयोग। मैंने कल ही पंडित जी पे तेरी कुंडली दिखाई है, उन्होंने साफ साफ कहा है कि तेरी कुंडली में सिर्फ राजयोग है। तू मेरा बेटा है बेटा, मेरा। तेरे कुंडली में राजयोग कैसे नहीं होगा? अब देखना वो अपनी प्रॉपर्टी अब हम कभी नहीं देगी। मेरे होते हुए ऐसा कभी नहीं हो सकता। उस सांप के फन को मैं अपने पैरों तले कुचल दूंगी। इस प्रॉपर्टी पर सिर्फ तेरा हक ही होगा बेटा, सिर्फ तेरा। और तुझे तो पता ही है पंकज तो मेरा सौतेला बेटा है, फिर उसकी जायदाद कैसे हो सकती है? सिर्फ तू ही मेरा असली बेटा है, मेरा जायज बेटा है। ये सारी प्रॉपर्टी सिर्फ तेरी है बेटा, सिर्फ तेरी। पर कैसे? अब हम क्या करने वाले हैं माँ? अब हम कर भी क्या सकते हैं? उसकी शादी तो हो चुकी है भैया से। अब हम उससे अपनी प्रॉपर्टी कैसे लेंगे माँ, कैसे? तू बस देखता जा बेटा कि तेरी ये माँ कितनी फालतू की ओवर एक्टिंग करती है। अभी मैं जाती हूँ उसके पास। पंकज बेटा, ये लो बेटा, दूध पी लो। तुम में बहुत कमजोरी आ गई है ना, तुम्हारी ये हालत तुम्हारी इस बेचारी माँ से देखी नहीं जाती। लो बेटा, दूध पी लो। तुमको मेरी कसम है, दूध पी लो बेटा। दीजिए माँ। तो बेटा दूध पी लो, अपनी सेहत का भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए ना। ये लो। नहीं, रुक जाइए। नहीं, आप ये दूध मत पीजिए, माँ जी ने इसमें जहर मिलाया हुआ है। आपकी जान चली जाएगी, मैं विधवा हो जाऊंगी जीते जी। आप ये दूध मत पीजिए, इस दूध में जहर मिलाया हुआ है माँ जी ने। प्लीज आप इस दूध को मत पीजिए। हाय राम, ये सुनने से पहले मैं मर क्यों नहीं गई? मेरा कलेजा फट क्यों नहीं गया? मेरे कान में से खून क्यों नहीं निकला? बहू, क्या तुमको मैं ऐसी लगती हूँ? मैंने अपने बेटे को इतना पाल पोस के इतना बड़ा किया है और तुम्हें लगता है कि मैं अपने बेटे के साथ ये सलूक करूंगी? नहीं बेटा, तुम बताओ कि तुम्हारी माँ ऐसा कर सकती है तुम्हारे साथ? तुम्हें मेरे मगरमच्छ के आंसू नहीं दिखाई देते? अगर मैं तुमको अपना बेटा ना मानती तो मैं तुम्हारे लिए रोती क्यों? बताओ, मेरी आंखें में क्यों फोड़ती हो रो के बेटा? राधा, वो मेरी माँ है और मैं अपनी माँ के खिलाफ कुछ भी नहीं सुन सकता। सारी दुनिया एक तरफ और मेरी माँ एक तरफ। मुझे अपनी माँ पे पूरा भरोसा है कि इसमें जहर नहीं, इसमें केसर है। मैं अभी साबित कर देता हूँ ये दूध पी के कि इसमें कोई जहर नहीं है। इस दूध को मत पीजिए, आप फैला दीजिए इस दूध को। नहीं नहीं, आप ये दूध मत पीजिए, भगवान के लिए ऐसा मत कीजिए, मुझे विधवा मत करिए। नहीं नहीं माँ, तुमने मेरे साथ धोखा किया माँ। मैंने तुम पे आंख बंद करके विश्वास किया था माँ। मुझसे राधा बार बार बोल रही थी कि दूध मत पियो, मत पियो, लेकिन मैंने फिर भी ये दूध पी लिया माँ। मुझे इसकी सजा मिल रही है। माँ जी, आपने ये क्या किया? माँ जी, अभी परसों ही तो हमारी शादी हुई थी, अभी तो हमने हनीमून भी नहीं मनाया था। माँ जी, आपने मुझे विधवा कर दिया। बड़ा आया प्रॉपर्टी पे अपना कब्जा करने वाला। मेरे होते हुए मैं ऐसा होने दे सकती हूँ क्या? अब तो तू खैर मेरी बहू रही नहीं। चल जा और अपना बोरिया बिस्तर उठा के दफा हो जा मेरे घर से। आखिरकार ये प्रॉपर्टी मेरी हो ही गई। अब मैं और मेरा बेटा इस प्रॉपर्टी पर राज करेंगे, राज। मैं होंगी यहाँ की महारानी, मेरा बेटा होगा यहाँ का राजकुमार। जा बहू, यहाँ से दफा हो जा मेरी आंखों के आगे से। मैं तुझे अब एक पल भी बर्दाश्त नहीं कर सकती। इतने दिन से मैं तुझे अपने आंखों के आगे सहन कर रही थी, सिर्फ इस पंकज के लिए।
आखिरकार मेरी प्रॉपर्टी आज हो ही गई। मैं हूं यहाँ की मालकिन। चल जा, दफा हो जाए यहाँ से। राज। जी माँ। मैंने तुमसे कहा था ना कि मैं तुम्हें अपना हक दिलवा के रहूंगी। ये लो, मैंने इस पंकज का काम तमाम कर दिया है। अब तुम्हारे रास्ते का कांटा हट चुका है बेटा। ये सारी जमीन जायदाद, ये धन दौलत सिर्फ तुम्हारी है बेटा, सिर्फ तुम्हारी। मैंने कहा था ना कि मैं जो कहती हूँ वो मैं करके दिखाती हूँ। और ये लो, तुम्हारा ये भाई आज जमीन पे पड़ा हुआ है क्योंकि मुझे एक आंख नहीं पाता था। मैं तो बस दिन पर दिन यही सोच रही थी कि कब मैं इसको इस मौत के घाट उतारूं। बेटा, अब ये सब कुछ सिर्फ तेरा है बेटा, सिर्फ तेरा। राज डार्लिंग, तुम्हारी नहीं हमारी। हाँ राधा डार्लिंग। राज बेटा, ये क्या कह रही है? मेरे तो कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है बेटा, तुम समझाओ आखिर ये हो क्या रहा है। सासू माँ, सेटिंग तो मैंने रात से पहले ही कर रखी थी, लेकिन पंकज से शादी तो मैंने सिर्फ इसलिए की थी क्योंकि मेरी नजर इसके पैसों पे थी। आखिरकार आज मुझे राज भी मिल गया और ये सारी धन दौलत भी मेरी हुई। ए बुढ़िया, अब जा, अपना बोरिया बिस्तर उठा और निकल जा मेरे घर से। आज से मैं हूँ इस घर की महारानी और राज है यहाँ का महाराजा। आखिरकार हमारी प्रेम कहानी पूरी हो ही गई। राज, इस बुढ़िया को निकाल फेंको हमारी जिंदगी से। ये बहुत किचकिच करती है, मुझे इसकी जबान बिल्कुल पसंद नहीं है। ए बुढ़िया, चल निकल मेरे घर से। आज डार्लिंग, इस बुढ़िया नाम के कचरे को हमारे घर से निकाल के फेंक दो बाहर। जो राधा बोल रही है वही सच है माँ, और आज से आप वही करोगी जो मेरी राधा डार्लिंग कहेगी। क्या क्या क्या? मेरे साथ इतना बड़ा धोखा? बेटा, तूने अपनी माँ को धोखा दिया, वो भी इस पराई चुड़ैल के लिए। तुझे अपनी माँ पे बिल्कुल दया नहीं आई बेटा। ये देख, मैंने तेरे लिए क्या क्या किया है और तुझे अपनी माँ पे बिल्कुल दया नहीं आई। मैं तुझे कभी माफ नहीं करूंगी बेटा, कभी नहीं। आज से जो भी राधा कहेगी वो आपको मानना पड़ेगा, वरना निकल जाइए इस घर से, जैसा कि मेरी राधा डार्लिंग बोल रही है। के बाद तूने अपनी माँ के साथ विश्वासघात किया, मैं तुझे इसके लिए कभी माफ नहीं करूंगी बेटा, कभी नहीं। अब तो मुझे तुझे अपना बेटा कहने में भी शर्म आ रही है कि तू मेरा बेटा है। इससे अच्छा तो ये पंकज था जो सारे दिन माँ माँ करके उसकी जबान नहीं तकती थी, लेकिन मैंने उस अपने प्यारे बेटे को भी अपने हाथों से मार डाला। भगवान, मैं कितनी पापी हूँ। भगवान तुझे इसके लिए कभी माफ नहीं करेगा, कभी नहीं राज, कभी नहीं। तू जिंदगी भर करता रहेगा। ए बुढ़िया, तुझे सुनाई नहीं दिया मैंने अभी क्या कहा है तुझसे? नहीं, मेरे को लगता है मुझे तुझे धक्के मार के ही घर से निकालना पड़ेगा। जा, निकल जा मेरे घर से। काश इस सपोली को मैंने कभी दूध ना पिलाया होता तो यार सांप बन के मेरे को डसता रही। मैंने इस सांप को बड़ा कर करके दूध पिलाया। तुझे क्या लगा था बुढ़िया कि तू सिर्फ मेरे साथ खेल खेल सकती है और मैं तेरे तमाशा देखती रहूंगी? पर तुझे क्या लगा कि मैं तुझसे एक कदम आगे निकलूंगी? चल जा, निकल जा यहाँ से, दफा हो जा यहाँ से। राज डार्लिंग, चलो हम चलते हैं हमारे हनीमून पे।